الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرات گرامی بڑی مختصر سی گزارش ہے کہ کرسیاں ذرا آگے بڑھا لیں مستند علماء کرام تشریف رکھتے ہیں قیمتی باتیں آ چکی ہیں اچھا خاصا وقت گزر چکا ہے بہت زیادہ دیر بات کی جائے یہ مناسب نہیں ہے وقت پر بات ختم کر دی جائے دعا کیجیے اللہ صحیح باتیں کہلا لے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے والد صاحب ایک شعر پڑھا کرتے تھے تو وہی ذرا سا جہاں میرے سرکار کی بات ہوگی جہاں میرے سرکار کی بات ہوگی وہاں اب رحمت کی برسات ہوگی وہاں اب رحمت کی برسات ہوگی یہ محفل ہے آقا کی بیٹھو ادب سے یہاں پر فرشتوں کی بارات ہوگی یہاں پر فرشتوں کی بارات ہوگی تین چیزوں پر توجہ دے لیجیے اس کے بعد کوئی بات سنیا اللہ نے ارشاد فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا اللہ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک یہ کان اور آنکھیں اور دل تینوں چیزوں کے بارے میں اللہ کی عدالت میں پوچھا جائے گا بندوں کو اس کا جواب دینا پڑے گا تین باتیں کیا کیا ان السمع والبصر والفؤاد بے شک یہ کان اور آنکھیں اور دل ان کا خاص دخل ہوتا ہے جب کان سنتے ہیں آنکھیں متوجہ ہوتی ہیں دیکھتی ہیں اور دل توجہ کرتا ہے تب کوئی عمل وجود میں آتا ہے ارے بولو ہے کہ امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے پاس جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے ان کے ہاتھ میں آئینہ تھا بیچ میں نقطہ تھا میرے آقا نے ارشاد فرمایا جبریل امین یہ آئینہ کیسا بیچ میں نقطہ کیسا کہنے لگے اللہ کے محبوب علیہ السلام اللہ نے سب جنتیں بنائی ان نام نے بھی جنت سے نیچے بنائی سبھی منزل کی جنت میں اللہ نے اتنا بڑا میدان بنایا کہ 1000 برس میں اس میدان کو ٹہل نہ پایا کس نے کہا جبریل امین علیہ السلام نے کہا محبوب دو جہاں امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو لکھا حکیم الاسلام حضرت مولانا قاضی سید صاحب رحمتہ اللہ علیہ کہنے لگے اے اللہ کے محبوب علیہ السلام اتنا بڑا میدان 1000 برس میں پورے میدان کو نہ ٹہل پایا بھیا یہ نام والے کوٹی بھائی صاحب ادھر دیکھے تھے ہماری طرف دائیں بائیں نے آواز دی میں پہلے یہی بات کر جب آنکھیں میں توجہ رہے گی نا اور کان بھی تب سمجھ پاؤں گا ورنہ تو تھوڑا اس میں نبڑا
जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम की परवाह का आलम क्या पूछा, अल्लामा शेख साहब फरमाते हैं चश्म सदन जितनी देर में पलक झपक जाए सातों में आसमान से जमीन पर उतरते और उनकी विफाद तेजी कि हर एक कदम पर जाता था मेराज की शब तावत नजर हर एक कदम पर जाता था मेराज की शब तावत नजर सोचो के बुराते अनवर की रफ्तार का क्या होगा सोचो के बुराते अनवर की वो कहते ना कि महबूब अलैहिस्सलाम 1000 साल में पूरे मैदान को ना टहल पाया, ये आसमान छोटे छोटे हैं, जमीन तो बहुत ही कम है जिसको इतना लफड़ा है। अरे बोलो भाई, जिसके पास जरा पावर मिल गया फूला फूला घबरा, कभी गुब्बारा देखा हवा से भरा हुआ बड़ा बड़ा ना देखा हो तो चार पांच स्टेशन चले जाए वहां बहुत बड़े बड़े दिखते हैं। एक गुब्बारा मैंने देखा आदमी के कद से भी बराबर और वो हवा में इधर उधर हो रहा था, लग रहा था अंदर बड़ी ताकत लिए हुई है। अचानक जरा सुई कोई चुभो दे, कांटा लगा दे, जरा कोई तिनका लग जाए मजबूती के साथ, तो गुब्बारा गुब्बारा लापता है चिथड़ा मिलते हैं। आदमी के पास जब पावर आ जाए, माल आ जाए, दौलत आ जाए, रोहता मिल जाए, पैसा मिल जाए, बड़ा फूला फूला घुमा करता, बड़ा खड़ा रहता, सीना ताने रहता है, लग रहा कि यही अकेले है। जब फरिश्ता पहुंचा चुपके से रूप तो अल्लाह, एक बादशाह के दरबार में फरिश्ता मलकुल बहुत आए, लेकिन वो आए तो बिल्कुल भिखारी के लिबास में आए, जैसे कोई ममता हुआ भिखारी है ना, वो फरिश्ता आया। फरिश्ते ने दरबार लोगों से कहा मैं तुम्हारे बादशाह से बात करना चाहता हूँ। दरबारियों ने कहा यही से बात बता दो, तुम्हारी बात पहुंचाई जाए। कान में बादशाह के कान में खुद अपनी बात बताऊंगा, कहा इतने बड़े फर्नीचर भिखारी हो कपड़ा जैसा कहता है, तुम बादशाह के पास जाने के लायक हो, कहने बात तो मैं बादशाह ही से करूंगा। तो लोगों ने दरबारियों से सोचा जरा सा कोई धक्का मुक्का करके भाग जाए, भैया परिश्रम धक्का आसान है, हम ज्यादा नहीं कहेंगे। अल्लाह ने इशारा फरमाया सूरह यासीन के अंदर, अल्लाह ने दो रसूलों को भेजा गांव वालों को समझाने के लिए, इन अरसलना इलैहिम उस्नैन फकद्दबूहुमा, अल्लाह ने दो रसूलों को भेजा गांव वालों ने झुठला दिया, फअज्जना बिसालिसिन, अल्लाह ने तीन को भेजा तो गांव वालों ने इनके साथ जो किया, एक आदमी हबीब नाम का कौम का बड़ा ही था तफसीर में है, वो रसूलों को बचाने के लिए गांव से दौड़ा हुआ आया, जिसको कुरान ने इस तरह बयान फरमाया, एक आदमी शहर की जाने से दौड़ा हुआ आया रसूलों को बचाने के लिए, तो गांव वालों ने रसूलों को तो छोड़ दिया, जो बचाने आ रहा था इतना मारा कि नीचे के रास्ते से अटड़िया निकल गई, शहीद हो गया। और उसके बाद अल्लाह ने उसको बुलंद मकाम अता फरमाया और उसने कहा ए कौन तू भी समझ ले कि क्या ही अच्छा होता मेरे साथ मेरे रब ने क्या किया, वजअलनी मिनल मुकरमीन, मुझे बाइसप लोगों में बनाया। इस बात को यही छोड़ दीजिए, असल वाकया मैं अर्ज किया करता हूँ, अर्ज करना चाहता हूँ, अल्लाह ने उन गांव वालों के पास कोई लश्कर नहीं भेजा, फरिश्तों का गिरोह नहीं भेजा, अल्लाह चाहता तो फरिश्तों का लश्कर भेज देता। अरे बोलो भाई, नहीं भेजा तो किसको, अल्लाह ने एक फरिश्ता भेजा, ना फरिश्ते ने मारा ना पीटा ना कोई बात की, कुछ कर चाहता तो पीट पाट के लाल कर देता, उखाड़ फुखाड़ के टांगे डालता। अरे बोलो है कि नहीं, फरिश्ते ने मारा पीटा नहीं। कुरान ने किस अंदाज में बयान किया है शमरे रिसालत के परवानों, अल्लाह ने इशारत फरमाया फरिश्ते ने चीख निकाली, जोर की आवाज निकाली, सब औंधे वो गिर गए, उनके जिगर और कलेजे फट गए, इतनी इतनी ताकत अल्लाह ने एक एक फरिश्ते को अता फरमाई है ईमान वालों। अरे बोलो है कि अल्लाह सही समझ अता फरमाए। तो दरबारियों ने सोचा फरिश्ते को धक्का दे दे, कौन सा फरिश्ता भैया सोच के बोलिएगा, अगर दाएं बाएं होगा तो लफड़ा हो जाएगा,
वो फरिश्ता जो मलकुल मौत उदय है, पता चल जाए। एक साल वाकरा में आप कहते थे अपने शामा नाम के इंतकाल करे बेचारे, बड़े सीधे साधे थे, मौजूद थे वो अदा में कहा करते थे, बड़ी कृपा तक की हुई बगैर पैसे के। वो कहते थे कि एक घर में बड़ा सब लोग रोध हो रहे थे, तो किसी ने पूछा क्या हुआ था, मेरी माँ का इंतकाल हो गया, उम्र उनकी 70-75 साल की हो गई थी, अरे इतनी बूढ़ी थी, इंतकाल ही हो गया तो क्या हुआ। कहा अफसोस रोना इस पर नहीं है, उनकी तो उम्र हो ही गई थी, फरिश्ता घर से गए, दूसरे लोग भी तो है, दूसरों को ले जाएगा। तो भैया आसानी नहीं है, फरिश्ता आया था, फरिश्ते ने धक्का लगा, सब दाएं बाएं हो गए, जितने दरबानी थे ना वो हवा खा गए, फरिश्ता अंदर दाखिल हो गया। बादशाह से कहा मैं तुम्हारे काल में कुछ कहना चाहता हूँ। बादशाह ने कहा वहीं से आप अपनी फरियाद को, कहा यार फरियाद नहीं कान में कहूंगा। तो जब कोई कान में बता तो समझ जाओ आदमी या तो कर्ज से परेशान है या लड़की सयानी है और रिश्तेदार पूरा बेईमान है, बुरा ना मान जाता। फरिश्ते ने कान में कहा मैं मलकुल मौत हूं, पीला पड़ गया, जब्त हो गया, घबरा गया, कहा कुछ मौका का नहीं, मौका की कोई बात नहीं। अल्लाह ने इशारत फरमाया ला यस्तअखिरु नसा, एक लम्हे की मोहलत नहीं दी नहीं होते, जब मौत का वक्त आ जाता है, ये अल्लाह का चैलेंज है, इसमें किसी का दखल। जब आदमी का पास होता होता मंत्री हो जाता, प्रधान हो जाता, कुछ और हो जाता, सेठ हो जाता, बड़ा फूला फूला घुमा करता, जिसको देखो बिल्कुल अल्लाह के हबीब इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने 40 जन्नती जवानों के बराबर ताकत अता फरमाई थी। दुनिया के 100 जवान मिलकर जन्नती एक जवान की ताकत को पहुंचा करते, यानी दुनियावी 4,000 जवानों के बराबर ताकत अता हुई थी ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। फिर भी हमारे आका ने किसी जालिम से बुजुर्ग का बदला, जहां में आया था बंद कर जो रहमत आलम, जहां में आया था बंद कर जो रहमत आलम, वो दुश्मनों के लिए भी सजा नहीं रखता, वो दुश्मनों के लिए भी सजा नहीं रखता। एक सफर के मौका पर अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने अपनी तलवार को केकर के पेड़ में टांग दिया, इतनी देर में आप सो गए, आंखें सो गई, दिल जगराता, इसीलिए नबी जब जब सोएंगे वजू नहीं टूटेगा, आंखें सोती हैं, दिल जागा करता है। दुश्मन आंख में था, दुश्मन ने देखा अल्लाह के महबूब सोए हुए, उसने तलवार पर कब्जा कर लिया, इतनी देर में मेरे आका अलैहिस्सलाम की आंखें खुल गई। अब वो दुश्मन अपने हाथ में तलवार लेकर कहने लगा, तलवार सूखने लगा और कहने लगा आप जरा बता दो मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मेरे हाथों से कौन बचाएगा, तलवार मेरे पास है, आप निहत्थे, कौन आपको बचाने वाला। कुर्बान जाओ ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हिम्मत पर, आसमानों से ज्यादा जिनकी हिम्मतें बुलंद है, पहाड़ों से ज्यादा जिनका ईमान मजबूत है, जरा बराबर कोई फर्क नहीं आया। नदी खड़े हो जाए आसमानों को बुलंदी मिल जाए, नदी बैठ जाए पहाड़ों को सुकून मिल जाए, ये मकाम था महबूब के दो जहां इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मेरे आका पर कोई फर्क नहीं आया, मेरे आका ने इत्मीनान के साथ जवाब में फरमाया मेरा अल्लाह बचाएगा। इतना इत्मीनान वाला जवाब सुनकर दुश्मन खुद ही थर आया, उसके हाथ कांप गए, पैर फूले, तलवार छूटकर जमीन पर गिर गई। आका ने तलवार पर कब्जा किया, भैया चचा आखिर खोल के सुनिए वरना हम तकलीफ भूल जाएंगे, हाँ ये काम इतना कर लो, 100 रुपया मुझसे भी ले लेना, खाली आंख खुलवाई दरूद पाक पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं भूलता हूँ, ये बीमारी जब कोई आँख बंद करे तो भूलता हूँ, और आँख बंद करने वाले जो ड्राइवर के साथ होते हैं न जाने कितनों को साथ ले जाते हैं, वो लौट वोट नहीं पाते हैं, पता चला गाँव से गए तो सीधे चले ही गए, ऐसा काम लगा लो भैया, वरना इतने भी
अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब आपने तलवार पर कब्जा कर लिया दुश्मन से, कहा तू जरा बता दे तुझको मेरे हाथों से कौन बचाएगा। दुश्मन लाजवाब हो गया, सूखा हो गया, दर्द पड़ गया, पीला हो गया, घबरा गया। अल्लाह के महबूब अब आप चाहे तो गर्दन काट ले, चाहे तो मुझे छोड़ दे, अब सारी ताकत तो आपके पास है। हमारे आका ने कोई उसे बदला? उसी पर मैंने इसलिए कहा है कि जहां मैं आया था बन कर जो रहमत आलम, जहां मैं आया था बन कर जो रहमत आलम, वो दुश्मनों के लिए भी सजा नहीं रखता। और दरे रसूल हो शिबली सुनहरी जाली हो, दरे रसूल हो शिबली सुनहरी जाली हो, कोई भी इसके सिवा मुद्दा नहीं रखता। एक शेर जरा ऊपर का है जिसको मैंने छोड़ दिया, सोच रहा वही शेर जरा सा पेश कर दूं। वो ये है कि ये तो सबने सुना है कि लोग हजरत आदम अलैहि सलाम के पास जाएंगे, कोई घुटनों, कोई कमर, कोई यहाँ तक पसीने में डूबा होगा, लोग परेशान हो जाएंगे, सबसे पहले आदम अलैहि सलाम के पास जाएंगे। आप तो अबुल बशर है तमाम इंसानों के बाद में, आप चल के जरा अल्लाह से कह दीजिए हिसाब किताब को, तराजू तो कायम कर ले जरा, नेकियां और बुराइयां वजन करने वाला आप जरा कह दीजिए अल्लाह से, वो भी जवाब देंगे। उसके बाद हजरत नूह अलैहि सलाम, वो भी जवाब देंगे। अबुल अंबिया हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम जवाब दे बैठेंगे। कितने मकाम के लगी मैदान कयामत में, सबसे पहले जिसको निकाल दिया जाएगा वो होंगे अबुल अंबिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। क्यों? जब नारे नमरूद में डाला गया तो कुर्ता उतार लिया गया, नंगी पीट करके डाला गया था। मैदान कयामत में सबसे पहले निकाल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया जाएगा, वो भी जवाब दे देंगे। मेरे बस का नहीं, उस पर शेर है मौलाना कि बरोज़े हश्र शफ़ात का कमली वाले की, उलमाए इकराम से तवज्जो इस पे, कि बरोज़े हश्र शफ़ात का कमली वाले की, रसूल कौन है जो आसरा नहीं रखता, रसूल कौन है जो आसरा नहीं रखता, जमाल हुस्न अजल मुस्तफा नहीं रखता, जमाल हुस्न अजल मुस्तफा नहीं रखता, जमाना ऐसा कोई आईना नहीं रखता। ऊपर का शरीर एक नाव सुनिए इसके बाद के, जमाना ऐसा कोई आईना नहीं रखता, ठहर सके जो मुकाबिल में रूए अनवर के, ठहर सके जो मुकाबिल में रूए अनवर के, पलक का चांद भी ये हौसला नहीं रखता, पलक का चांद भी ये हौसला नहीं रखता। हजरत ग्रामीण गौर कर रहा था, इतनी ताकत के बावजूद मदनी आका इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी जालिम से जुल्म का बदला, और चाहते तो भैया मक्खी देखा करना, ये घर वाले शहर वाले नहीं, वो तो काम तमाम कर देंगे, एक एक आटा में 3 लीटर मत रखेंगे, ये घर वाली मक्खी देखा पकड़ के मसल तो कुछ, अरे आप तो छोड़ो, छोटे बच्चे जो दूध पीते बच्चे हैं, जब वो कभी कभी आंखों में चिपड़ होता मक्खियां पे, वो हाथ रखते तो अच्छे मक्खी सब, जैसे मक्खी नहीं मसल दी जाती है, अल्लाह के महबूब चाहते वो हाल करते हैं। लेकिन मेरे आका ने किसी जालिम से जुल्म का बदला, लोग अपनी ताकत से नाज करते हैं। मैं इस पर कोई बात आज करना नहीं चाहता, बात लगी होगी सिर्फ इशारा करूंगा, वो कौन सी बात, जब बुरा वाली सवारी मिल गई उसके पीठ पर तशरीफ फरमा हुई अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम, ये सारी मंजिलें आई ना,
चांद पे जाने वाले भी जानते हैं, न जाने कितना पैसा उसमें चला गया, समझे नहीं समझे। यहाँ जंगल खाली पड़े, जमीनें खाली पड़ी है, मकान गिराए जा रहे, जा रहे चांद पे रहने के लिए, हम इस पर कोई पहल नहीं करते, इतना तो जरूर कहेंगे। वहां तो चांद की हदाई, सितारों की हदाई, सूरज की हदाई, और कहने दीजिए एक ही सितारा दोहरा दुनिया से 14 गुना बड़ा तन्हा अकेले है, तमाम हदों को पार किया, कहां कहां कोई जाना चाहे चला जाए, चांद तो सबसे बादल में नीचे है, जरा और ऊपर जाके देखो और जरा सूरज के करीब जाके देखो तो हड्डी बड्डी कुछ मिलवे नहीं करेगी, ऐसा सब लक्ष्मय हो जाएगा। अरे बोलो होगा नहीं होगा, और इतना ना समझो ज्यादा हो जाएगा, अब क्या बताए, समझ कम और बात ज्यादा है, उससे कम वाली बात समझो। अगर कोई जहाज की पीठ पर सवार हो जाए, ज्यादा से ज्यादा स्पीड 1 घंटे में 800 किलोमीटर चलता है, इससे ज्यादा चलता उड़ता नहीं, जहाज 1 घंटे में 800 किलोमीटर जाएगा, अगर कोई उसकी नंगी पीठ पर सवार हो जाए तो 10 किलोमीटर पार नहीं हो पाएगा, पता चला लाल उठा लो। अरे होगा नहीं, जरा ताकत देखिए, ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुराक नंगी पीठ वाली सवारी, मैं क्या बताऊं उसकी रफ्तार क्या थी। मैंने भी शेर कहा था कि हर एक कदम पर जाता था मेराज की शब ताहदे नजर, जहां तक नजर वो नजर नजर थी, आपकी रफ्तार पूरा की ये थी, उसकी नंगी पीठ पर सवार यानी ऊपर से कुछ घटा हुआ नहीं है, और तशरीफ लिए जा रहे मेराज के तेजी कितनी ज्यादा है। अरे यहाँ 1 किलोमीटर पार नहीं हो पाते, सबके सब ऐसे फूल जाते, साथ अपनी जगह मिल जाते, कितनी ताकत के मालिक थे महबूब जहां ले। अरे बोलो भाई, हर एक कदम पर जाता था मेराज की शब ताहदे नजर, सोचो के बुराक़े अनवर की रफ्तार का दम क्या होगा। ये थे हमारे आका, इतनी ज्यादा ताकत थी, इतनी तेजी के साथ बैठ करके थी आपके जिसमें हजार पर कोई फर्क। उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए देवबंद का यकीदा है महबूबे दो जहां इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूह और जिस्म दोनों के साथ मेराज में तशरीफ ले गए। जरा एक बात और, 1 मिनट की है बस, असल मौजूद की तरफ लौटते हैं, ताकत की बात आई इसलिए बाजरा रहन में आई। तजलिया के 7000 पर्दे तो ये है, उसके बाहर हमारे आका तशरीफ फरमा होंगे, अंदर से आवाज आई सुनो महबूब हमारे करीब आ जाओ, वो दोनों मिन्नी अल्लाह ने इशारा फरमाया मेरे करीब आ जाओ, वो दोनों मिन्नी मेरे करीब आ जाओ, फाइनल कौसैन बहुत करीब हो, 1 कमान या 2 कमान दूरी के ऊपर अल्लाह के महबूब अल्लाह के सामने हो गए। नालेने मुबारक पहने हुए हैं, जूते मुबारक आप पहने हुए हैं पहले मुबारक में, और जूते मुबारक पहने पहने आसमान की बुलंदियों को पार के अरशे मौला पे गए हैं, तजलियात के जो 7000 पर्दे उनके बाहर खड़े हुए हैं, अंदर से आवाज आई कि मेरे महबूब आप जूते मुबारक पहने पहले ही अंदर आ जाइए। और यहाँ तकाबुल नहीं है, हजरत मूसा अलैहि सलाम पूरे दूर पहले किसी नबी का तकाबुल का मुकाबला नहीं किया जाता, लेकिन एक बात जरा देर गौर रहे कि मूसा अलैहि सलाम पूरे दूर पर गए, जो मिस्र और मदियन के बीच में पहाड़ी, अल्लाह ने फरमा मूसा सुनो जूते उतार के नंगे पर गए, अल्लाह ने इशारा फरमाया पापलाना नहीं कहीं उतार क्या ये मुकद्दस वादी है, और अपने महबूब को कहां बुलाया अच्छे मौला का तजलियात के पर्दों के बाहर है, अल्लाह ने फरमा मेरे हबीब दोनों मिन्नी मेरे करीब आ जाओ। किसी शायर ने कहा है कि आई निदाए खालिद नालैन पहने
बात को यही छोड़ दीजिए। मेरे आका ने इशारा फरमाया, ए जिब्रील, अल्लाह ने इतना बड़ा मैदान जन्नत का क्यों बनाया कि आसमान छोटे छोटे, जमीन तो बिल्कुल आसमानों के सामने वही आकारी था। सर हमारी तरफ देखिए, जमीन कितनी बड़ी हुई है, आसमानों के सामने जमीन की हैसियत न जाने कितने बौलाए पड़े। 60-70 साल जीते हैं, 20-25 साल बचपना मानते हैं और 60 साल तक वो सही मानते हैं, उसके बाद उधारे हो जाते हैं। इस थोड़ी सी जिंदगी में जिसको देखो ऐठा पड़ा, जरा हड़कम करो ऐठा पड़ा, तो वाह यार। अरे बोलो भाई कि नहीं, बुरा ना मानिएगा, अल्लाह सही समझ अता फरमाए। इतनी बड़ी है दुनिया कितनी, और आसमान हम क्या बता रहे हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रज़ी अल्लाह तआला ने ईमान लाने से पहले महबूबे दो जहां अलैहि सलाम से पूछा था, ए मेरे आका अलैहि सलाम, ये जरा बताएं आसमान की दूरी क्या है। आका ने फरमाया, अब्दुल्लाह इब्ने सलाम, 500 साल चला जाए तब पहले आसमान तक पहुंचा जाए। पूछा अल्लाह के महबूब, जरा बता दीजिए पहले से दूसरे आसमान की दूरी। आका ने फरमाया, सुनो अब्दुल्लाह इब्ने सलाम, 500 साल चला जाए तब पहले से दूसरे आसमान तक पहुंचा जाए। और इतना ही नहीं, 500 साल चलने की मसाफत, 500 साल मोटापा पार किया गया, फिर दूसरे से तीसरे तक 500 साल। हर आसमान जितनी दूरी पर है उतने मोटा मोटा कोई चादर वाता नहीं, तंबू नहीं तला हुआ है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अल्लज़ी खलक़ा सब्अ समावातिन सिबाका। सूरह मुल्क में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने सातों आसमानों को तह करते नीचे ऊपर बनाए, जैसे प्याज हुआ करते नीचे ऊपर चलता, समझे नहीं समझा। तो इतने बड़े बड़े आसमान और जमीन, तो वाह यार, घबराओ ना भैया, इतनी बड़ी जन्नत मिलेगी जिसके बारे में मैं नहीं बोलता, खुद अल्लाह ने बताया। और अल्लाह का कलाम ऐसा, वमन अस्तक मिन अल्लाह बिल्ला, अल्लाह से ज्यादा सच्चा ही कौन हो सकता है। एक शेर मुझे इस पर याद आ रहा है, कौनैन के रुश्द हिदायत का सामान न बदला चाहेगा, कौनैन के रुश्द हिदायत का सामान न बदला जाएगा, बदले का जमाना लाख मगर कुरान न बदला चाहेगा, बदले का जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। तो अल्लाह ने कहा कितनी बड़ी जन्नत भैया। सूरह दहर में अल्लाह ने इशारा फरमाया, अर्ज़ुह समावात वल अर्ज, उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी लंबाई चौड़ाई अर्ज़ुह समावात वल अर्ज, सातों आसमान और सातों जमीन के बराबर है जिसकी लंबाई चौड़ाई, इधर दौड़ो। ये अल्लाह ने इशारा फरमाया सूरह दहर के अंदर। ये आसमान बहुत बड़े बड़े, और जो वो मैदान जिसके बारे में बात कर रहा था, सैयदुल मलाइका जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम, उस मैदान को 1000 साल तक टहलने के बाद भी मैं नहीं टहल सका। लिखा है हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, जो पूरी दुनिया में बड़े माने जाते थे तकरीरी इल्म व फसाहत व बलागत और इल्म के अंदर, इतना बड़ा मैदान, अरे सातवें आसमान से यहां तक आए तो इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले पे छुरी चलने वाली, अल्लाह ने फरमाया जल्दी जाओ जिब्रील, वो लेके आए दुम्बा, दुम्बा बिछाया और छुरी चली दुम्बा पे चल गई, कितनी जल्दी आया होंगे, दुम्बा डाला का अंदाजा आप लगा लो। 1000 साल में मैदान न टहल पाए, इतना बड़ा मैदान होगा। इतना बड़ा मैदान मेरे आका ने फरमाया, ए जिब्रील, अब ये भी जरा बता दीजिए बड़ा मैदान काहे के लिए होगा। कहने लगे अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम, इससे बड़े मैदान के अंदर अल्लाह अपने बंदों को अपना दीदार अता फरमाए। सारे जन्नती जहां जहां अपनी मंदिरों में जन्नतों में, सारे जन्नती अपनी अपनी जन्नतों से निकल कर सवारियों पर सवार होकर, कौन सी सवारी, गाड़ी घोड़ा नहीं, याकूत का घोड़ा, मोतियों का घोड़ा, बैठे सीधे जन्नत तक पहुंच गए।
सभी मंजिल में सारे जन्नती जब पहुंच जाएंगे, बीच में अल्लाह की कुर्सी लाई जाएगी। और मतलब जैसे ही अल्लाह की कुर्सी लाई जाएगी, पूरा का पूरा मैदान जो 1000 साल में फरिश्ता न टहल पाया था, अल्लाह की कुर्सी आते ही पूरा मैदान, मुझे समझ रहे नहीं, अंतरी मंतरी वाली कुर्सी नहीं, एक बैठवा दूसरा खड़े रहे। अब तख्तों को ज्यादा पता है नहीं, कुर्सी है अल्लाह की, मैं नहीं बोलता। अल्लाह ने शान फरमाया, वसिया कुर्सी यू समावाती वल अर्ज, अल्लाह की कुर्सी के सामने दोनों जहां कोई हैसियत, वो है कुर्सी अल्लाह की। जब अल्लाह की कुर्सी बीच में लाई जाएगी, पूरा का पूरा मैदान ही भर जाएगा। अब जरा एक मिनट की बात सुन जाए, सबसे पहले दाऊद अलैहिस्सलाम को बुलाया जाएगा, तो मुनाजा सुना दो। जब वो मुनाजा सुनाएंगे, जन्नती मस्त हो जाएंगे। कहा जाएगा, दाऊद तुम खामोश हो जाओ, नूर का मिंबर होगा, उस पर तशरीफ फरमा होंगे, जलवा फरोज होंगे इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा जाएगा, इरशाद बारी होगा, ए मेरे महबूब आप जरा सूरह रहमान सुना दो। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम जब सूरह रहमान सुनाएंगे, जन्नती मस्त हो जाएंगे, मस्ती की कोई हद और इंतहा। घबराना थोड़ी देर होते बहुत थक चुके हैं और उम्र भी थकने वाली हुई है। आप थकेंगे क्या? वो थकेंगे समझा। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम सूरह रहमान सुनाएंगे, जन्नती मस्त हो जाएंगे, इतने मस्त हो जाएंगे, इतने मस्त हो जाएंगे। और कहने दीजिए, हमारे आका अलैहिस्सलाम की जबान में वो शीरीनी थी, वो मिठास थी, वो कशिश थी कि दुश्मन भी आपकी बातों को सुनकर आपका आशिक को गुमराह हो जाएगा। ये शेर फिर याद आया कि सुन सुन के सहाबा की बातें कुफार मुसलमान होते थे, सुन सुन के सहाबा की बातें कुफार मुसलमान होते थे, इंसाफों से कह दो आका की, इंसाफों से कह दो आका की, गुफ्तार का आलम क्या होगा, इंसाफों से कह दो आका की। आपकी आवाज में, आपके लबो लहजे में, अरे बोलो भैया बुरा ना मानो, तो इसके पीछे एक बात और है, कहो तो और करते वरना छोड़ देंगे। तो भैया आप समझो, हम तो कहीं देंगे, जब आदमी घर में आता, नौजवान घर में आया करता, घर में जाहिर सी बात है बीवी होगी, माँ बाप होंगे, बीवी के सामने आएगा, जैसे वो जो लड़ते हैं रोड पर कभी कभी टकराते हैं, क्या कहते हैं तो? अब इससे सीधो ना बनो, हर हर खेत के आसपास जो चक्रोड या रोड होता, जो लड़ते रहते रात भर लड़ते, क्या कहते भैया? तो वही बैठ आजा होते हैं, जब तक घर में आए, जब घर में आए तो बिल्कुल उसी तरह गुस्से में आए, और जब बाहर गए ये, जब बाहर गए कहीं मार्केट में चले गए, देखा औरतें भी मार्केट में मौजूद है, कहीं अगर शादी हाल में चले गए, मैरिज हाल में चले गए, तो पूछो ना, लगता है कि आधा किलो शहर घर से खा के चले, बड़े है ना। घर में जाएंगे, बोलेंगे तो बड़ा कड़वा बोलेंगे, एक साथ कह रहे थे बीवी से नहीं डरते, हमने कहा पूरे बनबिला हो तो बीवी को डराने की चीज है, बीवी तो वो है, जब घर में जाओ बीवी को देखकर तुम्हारे चेहरे पर खुशी के आसार हो, आका ने फरमा सदके का सवाब मिलेगा, कहेगा सदके का सवाब मिलेगा, और जहां गए हो मार्केट में, मैंने झाड़ो बाजार में, वहां देखकर मुस्कुराते हो, वहां आज की जिना का गुना हो, सदके का सवाब नहीं ले पाए। जब यहाँ है बड़ा मन कड़वा रहा, बोली बड़ी कड़वी रही, माँ बाप के सामने बोले तो आवाज ही वो तेज कर लिया, दो बार बाप ने तो एक बार पूछा जवाब दिया, दोबारा पूछा गुस्सा हो गए, तिबारा पूछा बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए, क्यों बढ़ा हुए, क्या हुआ, जब तुम्हारा बचपना था एक चीज को 20-20
पार बच्चे पूछते हैं, दब दब पार पूछते हैं, कभी बाप नाराज नहीं हुआ। आकर के कोई चिड़िया बैठ गई, कबूतर बैठ गया, बेटा पूछे अबू जान क्या चीज है, बाप है बेटा ये कबूतर, दोबारा फिर पूछा क्या, एक ही चीज को। और हर बाप बाप पहली बार से ज्यादा खुशी के साथ जवाब देता है कि मेरा बच्चा पूछता है मुझसे, बोलता है, जो पहली बार पूछा उससे अच्छा था, दोबारा तिबारा चौथी बार पांचवी चढ़ी दसवीं बार भी उससे ज्यादा मीठा बोलता जाएगा, जितनी बार भी पूछे बेटा, बाप कभी नाराज गुस्सा तुमको क्या हो गया। जब बाप बूढ़ा हो गया, जब बुढ़ापे पहुंचेगा तो बात को भूलेगा, एक बात को बार बार कहेगा भूल जाएगा, वो नहीं समझ पाएगा मैं क्या कह रहा हूँ, और दो ही बार में गुस्सा हो गया। अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह की तो बात मानो। अल्लाह ने इरशाद फरमाया वबिल वालिदैनि एहसाना, माँ बाप के साथ एहसान करो। और अल्लाह ने फरमाया इतना ही नहीं, जनाहत खुद अपने बाजुओं को ढीला रखो, नरम उनके सामने नरम हो, उससे जोर से न करो वरना अमल ही बेकार हो जाएंगे। अल्लाह सही अमल की तौफीक अता फरमाए। तो जब बाहर जाएंगे बड़ा मीठा बोलेंगे, नौजवान बड़ा मीठा बोला करते, कहीं बस में बैठ जाए और सवारियां ज्यादा हो, कुछ लोग खड़े भी हो, अगर कोई बूढ़ा खड़ा है 60-70 साल का तो नहीं कहीं बाबा तो आगे बढ़ते, आगे भी तो जगह है, और कोई मोहतरमा दिन या बहन जी पूरे बंगल है तो अरे तुम जब जब आपने जगह दे दी थी तो आप आगे किसा चाहते, जगह देने के बाद वहां वही खड़े हैं, जैसे दिनाक नहीं होता तो कुछ होता। जब आपने जगह दे दी दे देना चाहते, कोई औरत खड़ी हुई है उसको कोई खड़ा है तो आप जगह दे दीजिए, फिर उसके वहां से आगे नहीं समझा, वहां से थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे वही दे लग रहा है बिल्कुल अखलाक के एजेंट थे, वही खड़े थे जगह का दे दी है, कोई बूढ़ा खड़ा जगह नहीं आगे पड़ जाओ, और कोई 60 साल की औरत बेचारी मां गई तो सुनो चच्ची, और कम उम्र अच्छा पूरा बंदिरा दिया। अगर जगह देना था अच्छी बात थी, जगह किसी को भी दे दो, लिहाज करो कौन इसका मुस्तहक है, कौन इसका तरफ है, किसको इसकी जरूरत ज्यादा है, जगह देखे था आगे बढ़ जाओ। अल्लाह सही समझ होता था तो आदमी बोलता है मीठा, लेकिन जहां कहा बोलता है, इधर है उधर, घर में बाप से, माँ से, कहा बीवी से, ऐसा इधर उधर बोलता है। तो हमारे आका ने सलातो सलाम की आवाज ऐसी थी, दुश्मन भी आज की बातों को सुनकर काशी को भी गीता हो जाया करता। एक शेर याद आया ना के वो बुदबू मोजिजा तज़किरा, मोजिजा कमली वाले की हर हर अदा, मोजिजा कमली वाले की हर हर अदा, अल्लाह के महबूब की आवाज को सुनकर जन्नती मस्त हो जाएगी, मस्ती की कोई हद न होगी, इंतहा न होगी। आवाज आएगी ए मेरे बंदो अब जरा बता दो, आवाज आएगी मेरे महबूब आप खामोश हो जाओ, अल्लाह के महबूब खामोश हो जाएंगे, अब कहा जाएगा ए मेरे बंदो अब बताओ तुमने कभी ऐसी आवाज सुनी या नहीं सुनी। जन्नती कहेंगे परवरदिगार कसम है तेरे साथ की ऐसी आवाज तो हमने कभी सुनी है, जब अल्लाह ने ऐसी आवाज किसी की बनाई ने तो सुना था, ऐसी आवाज हमने कभी नहीं सुनी। और इतना ही नहीं, हजरत फरमाते हजरत ने पढ़ा अपनी किताब के अंदर हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना काजी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम की आवाज इधर से उधर से जन्नत से हवा आएगी, उस हवा के अंदर लहर पैदा हो जाएगी और हिस्सोजे पैदा हो जाएंगे, वो हवा जाके जन्नत के पेड़ों से टकरा जाएगी, फिर जन्नत की जो पेड़ की डाले है वो डाले आपस में टकराएंगे, उनकी रगड़ से ऐसी आवाज पैदा होगी। फरमा से ऐसी आवाज भी दुनिया वालों ने कभी सुनी नहीं होगी, कैसे वो जन्नत के पेड़ है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया वज़ुल्लिलत क़ुतुफ़ुहा तज़लीला, उसकी टहनियां उसकी डालें लटकी हुई होंगी, वदानियतन अलैहिम ज़िलालुहा वज़ुल्लिलत क़ुतुफ़ुहा तज़लीला,
अल्लाह उसका यकीन नसीब फरमाए, तैयारी की तौफीक अता फरमाए। जो अर्ज कर रहा था कि जब ये हवा टकराएगी तो डाले आपस में रगड़ खा जाएंगे, उन डालों की टकराव और रगड़ से ऐसी आवाज सुनी नहीं पैदा होगी जैसी आवाज दुनिया वालों ने कभी नहीं सुनी होगी। ये आवाज होगी ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद आखिरी बात बची हुई है, खामोशी हो गई, तजल्लियात के पर्दे अब तक पड़े हुए हैं। अरे बोलो भैया पीछे तक जरा, तजल्लियात के पर्दे अब तक पड़े हुए हैं। जो अल्लाह की कुर्सी आई थी ना, उस कुर्सी के चारों तरफ अल्लाह की तजल्लियात के पर्दे, वो पर्दे अभी खुले नहीं है, वो पर्दे बंद है, पर्दे गिरे हुए हैं। अब आवाज आएगी, एक जन्नत का दारोगा रिजवान तजल्लियात के पर्दों को उठा दे। अब तक मसला ऐसे चलता था, हुक्म हो जाएगा एक जन्नत का दारोगा तजल्लियात के पर्दों को उठा दे। अब वो पर्दे उठना शुरू हो जाएंगे, कितने पर्दे होंगे अल्लाह की तजल्लियात के जो कुर्सी के चारों तरफ है, कितने तजल्लियात के पर्दे वो। अरे बोलो भाई, अल्लाह हर महफिल में से लिखने की तौफीक, उलमा से रब्ता किया करो, मुफ्तियाने इस्लाम के पास जाया करो, पूछा करो, खेत के बारे में पूछते भैया कितनी चीज डालें, कितनी खाद डालें, कितना पानी लगाएं, कहाँ जाएं, एक भंगी से भी रास्ता पूछने में शर्म। रात के 12 बजे फंसे भंगी, बोलो भैया सुनो अभय बोला चमा में भैया रास्ता इधर जाए, शर्म नहीं आई। और मसला किसी आलिम से पूछेंगे बहुत शर्माता नहीं, तो वाह यार, जहां शर्म करनी चाहिए नहीं आई, और जहां शर्म नहीं होनी चाहिए वहां शर्म। अरे बोलो भाई कितने आजकल के सब ऐसे जान लेते हैं, एक वो चलो क्या कहते हैं भैया वो मोबाइल में क्या कहते हैं, हाँ वही बात, हाँ गूगल, उससे मसला निकालते हैं। और लबलब है आज गूगल से किसने बताया निकलेगा, बताने वाला कौन है, मसला बयान करने वाला है, फिर कुछ अता पता है, मिठू मियां है, रागी दास है, कौन है, कुछ अता पता नहीं, ऐसा है हमें रास्ता मालूम करो, शरीयत के बाद उलमा से मालूम करो, गूगल नहीं बता पाएगा, नमाज में फसाद आया गूगल नहीं बताएगा, सजदे में कमी आई गूगल नहीं बताएगा, नमाज में आपने खांस लिया अमदन खटारा और उसके बाद बोलने की आवाज निकल गई गूगल नहीं बताएगा, उलमा फरमाते फरमाते नमाज फौरन टूट जाएगी, फासिद हो जाएगी, अगर फांसी के बाद बोलने वाली आवाज कभी निकली है तो गूगल बताएगा, अच्छा गूगल बता देगा, जिसको देखो गूगल पे तलाश करता है, क्या क्या गूगल बताएगा, न जाने कैसे नमाज में फसाता होते गूगल नहीं बता पाएगा। हमने तो देखा कुछ बेवकूफों को कि जेब से मोबाइल निकाले थे, नमाज की हालत में चाहे कयाम की हालत में हो, चाहे रुकू चाहे सजदे की हालत में हो, वो मोबाइल जेब से निकालते जब बोलता है उसके बाद नंबर देखते फिर उसको रिसीव करके या उसको काट करके रख देते हैं। उलमा बैठे मुफ्तियाने इज़ाम बैठे मालूम कर लो, मुफ्तियाने इज़ाम फरमाते हैं, फुसहा फरमाते हैं, ये अमले कसीर में काफिल है, नमाज फौरन टूट जाएगी, फासिद हो जाएगी, उनको गूगल बता दे रही है। उलमाए इकराम से मुफ्तियाने इज़ाम से रास्ता रखो, अमले कसीर नमाज को फासिद करता है, छोड़ता है, नमाज खत्म हो जाती है। वो अमल, कोई अमल तीन बार मुसलसल पै पपै पेश हो जाए और देखने वाला समझे आदमी नमाज में नहीं है तो समझो ये ज्यादा अमल है, अमले कसीर है, नमाज फासिद होकर टूट जाएगी। तय करो उलमाए इकराम से अगर गूगल है तो दो ज्यादा दूर इतनी तबाही है, मैं पक्की बात बताता हूँ, बहुत जल्द तबाह लोगों को, जिसको देखो गूगल के चक्कर में, कहा मैंने गूगल में देख लिया, मैंने कहा पागल कहीं का गूगल बताएगा, ये तो सुन्नत और शरीयत जानने वाले ही बताएंगे। खैर इस पर बहस नहीं करता, आगे की बात जो मैं अर्ज करने जा रहा था, अल्लाह की तजल्लियात के कितने पड़ते भैया, अब भी है लफड़ा, अल्लाह की तजल्लियात के जो अल्लाह के कुर्सी के आसपास है मैदान, उस मैदान मस्जिद के अंदर, उस वक्त अल्लाह की
की तजल्लियात के 70,000 पर्दे दोबारा तिबारा सुन लो, अल्लाह की तजल्लियात के 70,000 पर्दे हुक्म हो जाएगा। ए जन्नत का दारोगार रिजवान तजल्लियात के पर्दों को उठा दे, वो पर्दे उठना शुरू हो जाएंगे, दीदार का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अब अल्लाह खुद ही अपना कलाम सुनाएगा। सोचो जरा अल्लाह की आवाज कैसी होगी, लेकिन एक पर्दा जो अल्लाह की किबरियाई और बड़ाई का होगा वो पर्दा बाकी रहेगा, और सारे पर्दे यानी 70,000 में से एक बाकी बचेगा, सारे पर्दे उठ जाएंगे। क्यों? अल किबरिया और रिदाई बड़ाई अल्लाह की ज्यादा, ये पर्दा अल्लाह की बड़ाई का बाकी रहेगा और तजल्लियात के सारे पर्दे उठ जाएंगे। अब लोग अल्लाह का दीदार करेंगे, अल्लाह खुद ही अपना कलाम सुनाएगा। जब अल्लाह ने भीख के तौर पर लोगों को दिया है तब तो आवाजों का ही आलम है। दुनिया में कितनी अच्छी अच्छी आवाजों वाले, अभी आपने हजरत मौलाना मुफ्ती अमानतुल्लाह साहब की अशआर सुने, कैसी आवाजों, न जाने कितनी आवाजों वाले। जब ये मामूली भीख के तौर पर अल्लाह ने बांटा है, तकसीम किया है, दिया है, तो असल जो आवाज का मालिक और खजाने वाला उसकी आवाज का क्या आलम है। जब अल्लाह अपना कलाम सुनाएगा जन्नती मस्त हो जाएंगे, मस्त होते होते बड़ा रास्ता गुजर जाएगा, बड़ी मुद्दत गुजर जाएगी। जन्नत की हूरें रोएंगी, परवरदिगार हमारे शौहर दरमियान से गए थे, अब तक वो वापस नहीं आए। उनके रोने की बुनियाद पर इरशाद बारी होगा, ये जन्नत का दारोगा तजल्लियात के पर्दों को गिरा दे। जिन पर्दों को उठाया था ना, उन पर्दों को गिरा दे, वो पर्दे गिरना शुरू हो जाएंगे धीरे धीरे, सारे पर्दे 70,000 पर्दे जितने भी वो सब गिर जाएंगे। अब दीदार का सिलसिला बंद हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, जन्नती बेचैन हो जाएंगे, चीखेंगे चिल्लाएंगे, परवरदिगार बहुत थोड़ी देर का दीदार हुआ, तिश्नगी बाकी रही, प्यास बाकी रही, चाहत बाकी रह गई। आवाज आएगी पंतो जरा ये बताओ कितनी मुद्दत का दीदार हुआ होगा। तो जन्नती कहेंगे परो अंदाजा लगा के कहेंगे एक डेढ़ दिन या आधे दिन का दीदार हुआ होगा, वहां रात दिन का तो मसला है नहीं। आवाज आएगी मेरे बंदो बताओ कितनी मुद्दत का दीदार किया। जन्नती कहेंगे परवरदिगार एक डेढ़ दिन या आधे दिन का ही दीदार हुआ होगा। आवाज आएगी नहीं ये मेरे बंदो तुम्हें पता नहीं चला, तुमने बड़ी मुद्दत का दीदार किया, बड़ी मुद्दत गुजर गई दीदार ही करते करते, वो मुद्दत कितनी है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया मुझो जब लोग अल्लाह का दीदार करेंगे, अल्लाह को देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे। फरमाते 8,00,000 हो गए, ए मेरे बंदो तुम मेरा दीदार ही करते रहे। कितने दिन? 8,00,000 हो गए, ए मेरे बंदो तुम मेरा दीदार ही करते रहे। ये होगा अल्लाह का हुस्न और जमाल। इसको एक शेर मुझे याद आया है कि है जहां में कितने हसी तो है मगर आज है तो वो कल नहीं, है जहां में कितने हसी तो है मगर आज है तो वो कल नहीं। परवरदिगार तू वो हुस्न है के जिसे कभी, तू वो हुस्न है के जिसे कभी न भूल है बहर का एक शेर बड़ा कीमती याद आया और बड़ी तवज्जो के साथ सुनिए कि मेरी जिंदगी तेरी बंदगी, परवरदिगार तेरी बंदगी, मेरी जिंदगी, मेरी जिंदगी तेरी बंदगी, मेरी जिंदगी तेरी बंदगी, तेरी बंदगी मेरी में गुजर गई, वो जो गफलतों में गुजर गई, मेरी जान तन पे वबाल है, वो जो गफलतों में गुजर गई। तो हजरत ग्रामीण दीदार के लिए कैसी आंखें चाहिए? अरे बोलो जरा, बहुत सोच समझ के पूछिएगा,
अल्लाह की जात पाक है, जन्नत पाक है, नबी की जात पाक है, उस दीदार के लिए नजरों का पाक होना, कानों का पाक होना और दिल का पाक होना जरूरी है। तो अल्लाह ने इशारा फरमाया, इन्ना समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मस्ऊला। बेशक कान और आंखें और दिल तीनों चीजों के बारे में अल्लाह की अदालत में पूछा जाएगा। तय करो नजरों का इस्तेमाल गलत है, तौबा कर लेंगे, नहीं करेंगे। परवरदिगार, अब तक जो जिंदगी गुजरी है गफलतों में, गुनाहों में, जुल्मात में, अब हम तौबा करके तेरा तेरा खास बंदा बनना चाहते हैं। बोलो करेंगे इंशाल्लाह। तो तय करो, जिस तरह गैर महरीम की तरफ नजर डालने से आंख की जिना का गुनाह पड़ता है, इससे और ज्यादा होकर मोबाइल में जो औरतों की तस्वीरें देखे इसमें भी आंख की जिना का गुनाह, इसमें जुल्मत ज्यादा इसलिए है कि जब मोबाइल में तस्वीरें देखेगा तो बिस्तर पे लेटा हुआ है, छत पे टहल रहा है, रोड पे टहल रहा है, घंटों कहो तो पीछा ना छोड़े मोबाइल का, इसमें जुल्मत और है, हराम है। आंख की जिना का गुनाह इसमें भी पड़ता है जो मोबाइल पे औरतों की तस्वीरें आती है। तौबा कर लो, ऐसा नहीं करेंगे। इसी हाल में फरिश्ता रूह लेके चला गया तो क्या अल्लाह को जवाब दोगे? तय करो हम इससे तौबा करेंगे और ऐसी हरकत नहीं करेंगे। लायके सब एहतराम हजरते उलमाए किराम व मुअज्जज सामईन इज़ाम व पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम व बानियान जलसा, ये नजर के ताल्लुक से जो मैंने बात की, इतनी बातें ज़िम्न में आ गई है, खुदावंद कुद्दूस अमल की तौफीक अता फरमाए। मैंने बड़ी मुख्तसर सी आयत करीमा तिलावत की थी, उसकी रोशनी में कुछ बातें अर्ज करना है तो शुक्रगुजार हूं। और वो ये अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। 10 मिनट आपको जहमत होगी, इससे ज्यादा नहीं। अल्लाह ने फरमाया, ए नबी, हमने आपको सारे आलम के लिए रहमत बनाकर, इसके बाद वाली बात कह दें, कहो तो कहे वरना मानिएगा ना। हाँ तो ये तय करो तभी कहेंगे आगे। हमारे आपा सबके लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए। और मुफ्ती साहब ने भी वो अभी वो गीत उन्होंने पढ़ी थी हिंदी के ताल्लुक से, वो सारी बातें आपके नजरों के सामने हैं। जानवर के लिए भी रहमत बनकर तशरीफ लाए, बेवाओं के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए और लड़कियों के लिए भी। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वइज़ल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत। अल्लाह पूछेगा, ए बच्चियों, तुमको जिंदा क्यों दफन कर दिया गया, दरबोर क्यों किया, तुमको क्यों कब्र में जबरदस्ती जिंदा डाला गया, ये पूछा जाएगा। अल्लाह पूछेगा, बच्चों से तुम्हारे साथ क्यों ऐसा हुआ, हमारे आका तशरीफ लाए तो लड़कियों के लिए रहमत बनकर, किसके लिए भैया? और आज हम आप क्या बने हुए हैं? लड़कियों के लिए सोच के बोलिएगा, रहमत कहे के लिए। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या बोली मैं यशाउनासा। अल्लाह जिसको चाहता है लड़कियां का फरमाता है। फरमाते हैं हजरत फामी को जब भी तुम बुला ले, जब खाने की चीज ला तो पहले लड़की के हाथ में रखो, बाप ने लड़के के हाथ में रखो। उन्होंने वजह बयान की है, वजह ये बयान की है, अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या बोली मैं यशाउनासा। अल्लाह जिसको चाहता लड़कियां था फरमाता। आगे अल्लाह ने इशार फरमाया, जिसको चाहता लड़के था फरमाता। लड़कियों वाली आयत पहले है, लड़कों वाली मुतसलन बाद में है। फरमाते लड़की पैदा होना रहमत है और लड़का पैदा होना नेमत है। रहमत खुद ही नेकी का नाम है और नेमत मिल जाए तो शुक्रिया जरूरी है। तो हजरत ने फरमाया, इस आयत मद्देनजर खाने की चीज पहले किसको दो?
लड़की के हाथ में। हम आप करते क्या है, अगर लड़का और लड़की दोनों साथ में दौड़ पड़े तो कभी कभी लड़की आगे आएगी, कभी लड़का आगे आ जाएगा। और मिठाई लाए हुए हैं, सेब लाए हैं, केला लाए हैं, और जल्दी से लड़की हाथ में पकड़ना चाहते भैया से मुहावन कुटाई तुम पागल तो वाह यार। अरे कोई एक आदमी बता दे भैया, बुरा ना मानिएगा, सौने कहीं एक आम ऐसे मिलते हैं वरना समय भेजते हैं। लड़के तो इंतजार में है, अगर बाप बुरा हो जाए, 60-65 बरस की उम्र हो जाए, 2 महीने के लिए बिस्तर पे पड़ जाए, तो लड़के जाते हैं कि मौलाना साहब का दुआ कर दो, अपना जरा दुआ कर दो, मुझे साहब दुआ करवा दो, वाली साहब बीमार है। तो जाहिर है कोई दीदार आदमी मरने की तो करेगा नहीं ना, वो तो सेहत की और जीने की दुआ करेगा, और मौत मांगना जायज नहीं है, और दूसरों बारे में कहना जाए मौत मांगना चाहे नहीं कबूल फरमा दे, यानी मर जाता है, बुरा ना मानिएगा। ये कौन दुआ करवाता है? अरे हमसे कहते हो बोले काम ऐसे थोड़ी बता रहे। लड़के आके कहते हैं, और लड़कियां जब सुनती हैं कि माँ बाप से कोई बीमार है तो जेवरात वहीं से लेके चलती हैं, अपना जेवर जो महर का उनका होता है या हदिया का दिया हुआ तो वो जेवरात लेके चलती हैं। ये तमन्ना करके इस इरादे के साथ कि अगर इलाज में कोई कमी आई, पैसे घटे, तो हम अपने जेवरात को बेच कर माँ बाप के इलाज में लगा देते। तंगदिल कैसे हो गए? जब आका ने इशार फरमाया लड़की पैदा होना रहमत है, जहमत कैसे बनाया क्यों हुआ? जहमत इस माना कर हुई कि जब रिश्ते की बात आती, 20 साल परवरिश कर डाली, 22 साल की उम्र हो गई, शादी के लायक हो गई, जब रिश्तेदार चलने लग गए तो बड़ा मुंह खोल के चला करते, लड़के वाले चलते बहुत बड़ा वाला मुंह खोल कर, कितना जैसे वो क्या कहते भैया वो सूस घड़ियाल जिंदा मुर्दा था तो वाह यार। अच्छा ये जायज भी है या नहीं जायज है आप तो उलमाए किराम बैठे तस्वीर रखते हैं, आप जानिए का बाद में। ये है कि जब लड़का वाला पैगाम ले जाए किसी की लड़की के लिए तो कितना चाहिए, जब वो पैगाम ले गया तो सीधे सीधे लड़की मांग ले, साथ में सामान मांगना जायज नहीं, सामान मांगना जायज, गैर मजबूर के लिए सवाल करना जायज ही नहीं। इस भिखारी से बेहतर वो भिखारी था जो मस्जिद के दरवाजे पर बैठ कर नमाजियों से गुजारिश करता कि हमारा बच्चा बीमार है, घर में तंगी है, खाने की तंगी है, भुखमरी है और मुझे परेशानी है, सब लोग मिलकर मेरी मदद करो। वो भिखारी अच्छा है, ये भिखारी बुरा है जो लड़की के बाप से मांगने आया है, जिसने 20-22 साल परवरिश करके और अपनी बेटी को दिया है, शरीयत का तकाजा ये है, फिर वो मांगने आया है, इसका मांगना जाए? फिर से बोलो मांगना जाए? उलमा बैठे बे बगैर तकल्लुक के बेबाकी से बेबाक होकर के अर्ज करता हूं, बेईमान है मांगने वाले, चोर है, क्यों मांगा, कितना हक है? हजरत खानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बहती जेवर में लिखा, इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, कितना होना चाहिए जब दोनों रिश्ते के लायक हो जाए, शादी की उम्र को पहुंच जाए, कितना होना चाहिए? होना ये चाहिए जब कहीं से पास रह पाई जाए, लड़का शादी के लायक हो जाए, लड़की भी शादी के लायक हो जाए, तो लड़का अपना कमरा दुरुस्त करवा ले, चाहे छप्पर का मकान कच्चा हो चाहे पक्का मकान दुरुस्त करवा ले, फिर वो सामान की चीजें ले आए। आप बात करोगे थोड़ा सा, हाँ अब जरूरी बात यही थी जो हमें असल कही थी, और बातें भी जरूरी थी लेकिन ये खास कर हमको कहना था, रहमत आलम के तकाजे से कहना था मुझे, और इस पर गौर कर लीजिएगा जो मैं कह रहा हूँ कायदे से। जब शादी की बात आई, जब दोनों तरफ से देखा बाकी हो गई तो चाहिए ये कि लड़का अपना कमरा दुरुस्त करवा लेता, जिस तरह कहा करता उसकी जरूरियात के जो भी सामान थे, अमीर आदमी एसी तक लगवाता, गरीब आदमी पंखे से काम चलाता है, बोलो है कि नहीं, ये अपना कूलर वगैरह रखवा लेता, फ्रिज का इंतजाम कर लेता, बर्तनों का इंतजाम कर लेता, जितना इंतजाम जरूरी है बीवी के
के लिए सारा सामान वाजिब है उस शौहर के लिए जो बीवी करके लाएगा। जब सारा इंतजाम घर में कर ले फिर निकाह करके अपनी बीवी को अपने घर ला। शरीयत ये कहते सुन्नत इतना है, इससे ज्यादा नहीं है। मांगने वाले नाजायज मांगते, इससे ज्यादा नहीं है। कोई गरीब आदमी होगा मोटरसाइकिल से मुंह खोलेगा, कोई अमीर आदमी कार तक इंतजार करेगा, और अमीर आदमी तो और बड़ी गाड़ी है। चोर है, बेईमान है, क्यों मांगा? जब सुन्नत में इसकी शरीयत में इजाजत, क्यों मांगा है? मांगना नहीं चाहिए, क्या करना चाहिए? हवाला देते हैं हजरत फातिमा को महबूब जो जहां ने अदा फरमाया को चकिया थी और ये था वो था मस्कीदा था गर्दा था, किसने बताया है? उनका जिला था हजरत अली रजी अल्लाह तआला का। जब शादी की जरूरत पड़ी आका ने फरमा अली सुनो तुम्हारा निकाह करना चाहता हूँ, सामान जरा ले आओ, कुछ है तुम्हारे पास पैसा वैसा? अल्लाह के महबूब कुछ नहीं है, मेरे पास जिला है। तो आका ने फरमा जाओ जिला ही बेच डालो। जिला को बेचने के लिए जाके मार्केट में बाजार में बैठ गए। हजरत उस्मान गनी का गुजर हो गया, कहा जी क्यों बैठे हो? कहा जिला बेचने आया हूँ, मुझे जरूरत है। कितनी कीमत बोल रहे हो? कहा 480 दिरहम में बेचूंगा। अल्लाह के महबूब इस्लाम में उस जिला को हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला ने उस जिला को 480 दिरहम में खरीद लिया। हजरत अली पैसा लेके चले हैं, उस्मान गनी जिला को कंधे पर लाद के चले हैं। जब दोनों के रास्ते अलग होने लगे हजरत उस्मान गनी ने फरमाया सुनो अली, ये जिला अपनी तरफ से हम तुमको हदिया करते हैं, हिबा करते हैं। उस जिला को उनके कंधे पर कर दिया। हजरत अली लेके जिला वापस आ गए, उसी पैसे से सामान खरीदा। जिला किसका था? जिला किसका था? हजरत अली। और ढूंढने के बहाना, एक ही बेटी तो थी, चार बेटियां थी ना। हजरत उमर कुलसुम को दिया था अल्लाह के महबूब ने, हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला को दिया था अल्लाह के महबूब ने, हजरत सुकैया रज़ी अल्लाह तआला को दिया था सामान अल्लाह के महबूब ने। पहले पता कर लो हजरत फातिमा को सामान को लेकर ना बैठो। हजरत अली ने अपने जिला को बेचा था, उस्मान गनी ने खरीदा था, फिर बाद में जिला भी आपने हदिया कर दिया था। आप बहाना तलाश करके सामान मांगते हो और उसके पास सच्चा मुसलमान बनना चाहते हो, नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मुकम्मल अगर इत्तिबाए नबी है, मुकम्मल अगर इत्तिबाए नबी है, खुदा की कसम वो बशर जन्नती है, खुदा की कसम वो बशर जन्नती है। तो लड़कियों के लिए जहमत कौन बना? आज के लोग बने हैं, आज के नौजवान बने हैं, लोग बने हैं जहमत। वरना सुन्नत भी ये है, शरीयत भी ये है। जब वो शादी के लायक हो जाए, पैगाम की बात आए, रिश्ते की बात आए, तो लड़का सारा इंतजाम करने के बाद निकाह करके बीवी को अपने घर लाए। अरे बोलो है कि? अब आप अगर मुझसे पूछोगे मैं अपनी तालीफ करने तालीफ के लायक में नहीं हूँ, लेकिन जब मेरी शादी की बारी है, मैंने कहा सुनो अपने यहाँ का सामान अपने पास रखना। 23 बरस हो गए, 24वां साल है, मैंने कहा तो अपना सामान नहीं चाहिए मुझे। कहा फिर? मैंने कहा नहीं, तुम्हारे ऊपर नहीं, जिम्मेदारी मेरी है। और इतनी ही नहीं, हजरत पानी रहमतुल्लाह ने कहा है कि शादी के बाद लड़के के जिम्मे है अपनी बीवी को उसके माँ बाप से मुलाकात कराने। खुद जाए, हफ्ते में जाए, 10 दिन में जाए, 15 दिन में जाए, जैसा मौका हो। आने जाने का खर्च लड़का बर्दाश्त करे। और अगर उनको नहीं मौका है उस लड़के को यानी शौहर को, अगर बीवी का भाई आता चाहिए तो ये उसके आने जाने का किराया दे। लड़की का बाप लेने के लिए आए उसका किराया चाहिए तो ये कि खुद लड़का दे अपने अपनी बीवी के बाप को, खुद दे खर्चा आने जाने का। शरीयत का तकाजा तो ये है। ये इंतजार करते हैं, जाते हैं बार बार और पैसा मांगते हैं। ये ऐसा करने वाले, ये ऐसा करने वाले सुन्नत के मुखालिफ है। ऐसा करने पर कोई आदमी मुतबरे रसूल नहीं माना जाएगा। कि जो सिद्ध को दिल से नबी का गुलाम हो जाए, जो सिद्ध को दिल से नबी का गुलाम हो जाए, तो उस पे आतिश दोज़ख हराम हो जाए। मैंने मना कर दिया, सामान अपना अपने पास रख लो। खाली निकाह करके बीवी को लाया, सारा इंतजाम बेड से लेकर जितना को चाहिए था, कूलर भी पकाना पलाना लगाना सब मैंने तैयार किया, कूकर खरीद के मैं लाया। कहा ये भी नहीं? मैंने कहा कुछ भी नहीं भाई, कुछ भी नहीं। ऐसा क्यों? अल्लाह ने इरशाद फरमाया लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून। ऐसी बात क्यों कहते जिस पे अमल नहीं करते? कहना भी चाहिए, अमल भी करना चाहिए।
बच्चे निकाह के लायक हो गई, अल्लाह ने तौफीक दी, आलिमा हो गई, फाजिला हो गई, उसके अलावा भी पढ़ाई कर ली, घर में बैठ कर रिश्ता आया। रिश्तेदारों ने कहा हम लोग चाह रहे हैं कि रिश्ता कर ले। मैंने कहा सुनिए थोड़ा सा टाइम चाहिए, फिर और बात हुई और आगे। तो मैंने कहा कुछ तकाजा था कुछ नहीं, मैंने कहा तकरीर सुन करके तब आना रिश्ता लेकर था क्या मतलब। हमने कहा सुनो, हजरत थानवी ने 5 लोगों को बताया था, उसमें एक औरत, एक छोटा सा बच्चा और वो शौहर खुद जिससे निकाह होना, 2 आदमी, सब मिला के 5 को हजरत थानवी ने बताया था। और बाद में मोहयू सुनना हजरत मौलाना अबरारुल हक साहब जो अपनी मौजूदगी में पूरी दुनिया के अंदर हजरत थानवी के तनहा खलीफा है, हजरत ने कहा 10 और 10 के बाद बस इस जमाने के बाद। मैंने कहा 10 से ज्यादा कोशिश नहीं करना। तो कहा अच्छा, तो मैंने कहा और सुन लो, 10 लोग आओगे निकाह मस्जिद में होगा, खिलाने की मेरी जिम्मेदारी नहीं है, अपने घर से खा के आऊंगा, खाना बांध के लाओ, हमारी जिम्मेदारी नहीं। मसला याद रखिए कायदे से, उन मेहमानों की जिम्मेदारी अब कोई इकरामन उनके साथ कर ले तो अलग बात है, लेकिन कोई हक ये नहीं पहुंचता है। शरबत पिला दो, चाय पिला दो, कुछ फल पिला दो, कुछ मामूली खाना खिला दो, अच्छी बात है, लेकिन हक नहीं है। आए हो लड़की लेने के लिए, हक सब तुम्हारा है, यहाँ कोई हक हक नहीं है। मैंने कहा तकरीर सुन लेना 10 से 11 माना, वरना वही से वापसी कर देंगे। हमारे पीछे सोचे कि नहीं, वाली साहब उनको बहुत डांटते थे कभी कभी, और हमारी औरतों सामने बहुत बेवकूफ आती थी, उनको बहुत डांटते थे, लेकिन हम कोई चीज सुन्नत और शरीयत के खिलाफ है, मतलब नहीं कर पाते, हमको गुस्सा आता चलती है, हमारी मजबूरी है। मैंने कहा 10 से 11 हुआ ना होने पाए, और उसके बाद सामान कुछ होगा नहीं, कोई जितना चाहो कुछ भी होगा नहीं, लेके जाओगे फिर लेके आप आओगे, हमारी जिम्मेदारी उसी दिन से खत्म हो जाएगी, और वहां कोई रुमाल ओढ़ के सुरमा लगा के इजाजत लेने नहीं आएगा मेरे घर में। कहा क्या मतलब, इजाजत लेने आते हैं, 2 गवाह साथ में जाते हैं, पूरा गुलगुल बन के जाते हैं, सैयद आदमी काजी अलग से गया, कहां गया है लड़की से पूछने, कभी आपने सुन्नत देखा, हदीस पढ़ी है आपने, किसको पूछना चाहिए, बाप खुद ही जाए बेटी से कहे, बेटी मैं तुम्हारा निकाह फुला से करने जा रहा हूँ, बेटी हंस पड़े माना जाएगा राजी है, बेटी रो दे माना जाएगा राजी है, बेटी खामोश हो जाए रजामंदी की दलील और अलामत है, और सुनते हाँ कह दे तो भी अलामत है रजामंदी की, और बाप जाके वहां कह दे जहाँ निकाह होना है, कह दे भाई मैंने लड़की से इजाजत ले ली है, अब वो निकाह पढ़ने वाला खुतबा पढ़ेगा, कबूल करवाएगा, इजाज यहाँ है कबूल वहाँ है, जब लड़का हाँ करेगा तो 2 गवाहों की जरूरत वहां पड़ती है, और यहां लड़की के पास सुरमा वालों की जरूरत नहीं है, जरूरत वहां है, जब कबूल हो तो 2 गवाहों की जरूरत है, खुतबा हो जाएगा, लड़के से कहा जाएगा तुमने कबूल किया, लड़का बोलेगा हाँ मैंने कबूल किया, तब मतलब रोवे गावे उससे रजामंदी नहीं, उससे निकाह नहीं माना जाएगा, इसको कहना पड़ेगा मैंने कबूल किया, इतना सस्ता सौदा था जिसको इतना महंगा कर दिया, एक एक लड़की की शादी में 10 लाख खर्च हो जाते, बीघे दो बीघे जमीन गिर जाती, लोग गाड़ियां तक बेचते हैं, ये शरीयत के मुआफिक है, खुदावंद सही सुन्नतों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। रिश्तेदारों ने कहा जो आप कहते हैं यही सुन्नत और शरीयत है, हम इस पर राजी, इसी तरह है तो उनका सुन्नत समझ के आना। बहन की शादी में मैंने कहा 11वां आया वहीं से वापसी, उसका भी मसला हल हुआ। भाई के बारे में मैंने 22 साल पहले कहा था अल्लाह का फजल है, उस निकाह में मौलाना हबीब साहब बानू तमाम सरकार को हजरत मौलाना उसामा साहब राम को डाले, ये साफ होना मौजूद है। मैंने कहा हजरत निकाह फतेहपुर में खाना पहले आप सुन्नत पे ये तय कर लो, सुन्नत पे अमल करेंगे कोई दुश्वारी नहीं आ सकती है, यहां से सुरखुरुई मिलेगी और मरने के बाद भी अल्लाह सही तरह सुन्नतों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह ने इशारा फरमाया वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिलआलमीन, ए नबी हमने आपको सारे आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा, लड़कियों के लिए रहमत, बेवाओं के लिए रहमत, पड़ोसियों के लिए रहमत, गरीबों के लिए रहमत, जानवरों के लिए रहमत, सारे आलम के लिए रहमत बनकर के आए ताजदार मदीना इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिरी बात मेरी जरूर से जरूर याद रखिएगा कि निकाह में इससे ज्यादा नहीं है, 10 लोग आए मस्जिद में आए निकाह करवा के और बच्ची को लेके गए, आने वाले सोचे कि हमको लड़की लेना है, पहले ही से मना कर देना है, सामान नहीं लेंगे, निकाह
निकाह के बाद जितने इतराजात हैं उस लड़की के, वो जिम्मेदारी मेरी है। जब ये तय कर लेंगे तो कोई तंगी में, अरे बोलो कोई तंगी में, वरना मामला फंसेगा। कितनी गरीब की बच्चियां जिनकी उम्र 30, 32, 34, 35, 38 तक हो चुकी है, क्यों हुई है? गरीब माँ बाप नहीं कर पा रहे हैं, गुर्बत का मामला है और सर पर उनके कर्ज का बोझ है। जिस बोझ की वजह से लड़कियों की उम्र बढ़, कौन जिम्मेदार होगा? सबर पकड़े जाकर कोई बचेगा नहीं। खुदा हम दोस्तों दूर सही तरह सुन्नतों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। ये चंद बातें थी मैंने जो सुना की है। खुदा हम दोस्तों दूर हम ईमान वालों को बेहद कबूल फरमाए। अखीर में एक सलाम के ताल्लुक से नाम पढ़ देता हूँ अक्सर, तो चंद अशआर उसी के समाप्त फरमाए, उसके बाद दुआ होगी कभी पाठ पढ़ लेंगे। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم उसी रहनुमा पे दुरूद है, उसी ताजवर पे सलाम है, उसी रहनुमा पे दुरूद है, उसी रहनुमा पे दुरूद है, उसी ताजवर पे सलाम। कभी बोरिया भी फटा हुआ, कभी बोरिया भी फटा हुआ, कभी अर्श जिसका मकाम है, कभी बोरिया भी फटा हुआ। और से देखिएगा मौलाना, वो हो यतीम गुलशन दहर में कोई गोद जिसके लिए न थी, वो यतीम गुलशन दहर में, वो यतीम गुलशन दहर में कोई गोद जिसके लिए न थी, कभी बकरियों का है पास बाँ, कभी बकरियों का है पास बाँ, कभी अंबिया का इमाम है, कभी बकरियों का है पास बाँ, वो यतीम गुलशन दहर में कोई गोद जिसके न थी, कभी बकरियों का है पास बात, कभी अंबिया का इमाम है, उसी रहनुमा।